वर्कआउट करते वक्त अगर जॉइंट से क्लिकिंग का साउंड आता है तो क्या करोगे? इमीडिएटली अपना वर्कआउट स्टॉप कीजिए, आपके म्यूजिक का वॉल्यूम बढ़ा दीजिए एंड कंटिन्यू कीजिए। दिस इज एक्चुअली फनी। मेरे बहुत सारे क्लाइंट्स का वर्कआउट स्टॉप करने का रीजन बहुत बार ये होता है कि जॉइंट से क्लिकिंग साउंड आ रहा है और उन्हें ऐसा लगता है कि उन्हें इंजुरी हो गई, बट मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये जो जॉइंट्स के बीच का क्लिकिंग साउंड है ये इंजुरी की वजह से नहीं होता है। इस साउंड के 3 मेजर रीजन हो सकते हैं। नंबर 1, आपके जॉइंट्स के बीच छोटे छोटे गैस बबल्स फॉर्म हो गए हो जो क्रैक या बर्स्ट हो गए। नंबर 2, मूवमेंट करते वक्त कोई एक छोटा सा टेंडन या कार्टिलेज जॉइंट के बीच में फंस गया जो रिलीज होने की वजह से ये साउंड आ गया। नंबर 3, काफी बार आपके नी का पटेला जॉइंट अटक जाता है और रिलीज होने के बाद ऐसे साउंड आ जाता है। बट यू डोंट हैव टू वरी, अगर ये साउंड आने के बाद आपके जॉइंट में कोई पेन नहीं है या अगर वो मूवमेंट करने में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं आ रहा है तो दैट मीन्स इट इज नॉट एन इंजरी। इस वजह से अपना वर्कआउट मत रोकिए, जस्ट कीप गोइंग। अगर फिर भी डाउट है तो यू कैन ऑलवेज गो टू अ डॉक्टर। सो वर्कआउट ना करने के बहाने ढूंढना छोड़ दीजिए। मेक श्योर आप रोज एटलीस्ट 20 to 30 मिनट्स वर्कआउट करें एंड यू विल रियली एंजॉय द बेनिफिट्स। ये वीडियो अपने उस फ्रेंड को भेज दीजिए जो हमेशा कुछ ना कुछ बहाने करके अपना वर्कआउट मिस करने की कोशिश करता है। फॉलो बैक करना मत भूलिए। स्टे हेल्दी, स्टे एक्टिव, स्टे फिट।